ईगल एक ऐसा पक्षी है जो अपना पेट भरने के लिए किसी भी दूसरे पक्षी पर हमला कर देता है। पर पक्षियों की इस दुनिया में सभी पक्षियों का एक कॉमन दुश्मन होता है और वो है उल्लू। जैसे दूसरे पक्षी अगर सामने देख ले तो उसे जान से मार देते हैं। यहाँ तक कि अगर ईगल भी उल्लू को देख ले तो उसे जिंदा नहीं छोड़ता। पर आखिर क्यों सभी पक्षी उल्लू से इतनी नफरत करते हैं? बहुत अच्छी जानकारी देंगे आपको, इसीलिए हमारे चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए जानते हैं। दरअसल उल्लू शब्द का इस्तेमाल लोगों को बेवकूफ बताने के लिए किया जाता है, लेकिन यकीन मानिए ये बहुत ही शातिर होते हैं, क्योंकि रात के समय इन्हें सब कुछ साफ साफ दिखाई देता है। इसीलिए ये बिना शोर किए दूसरे पक्षियों के घोंसले में घुस जाते हैं, फिर चाहे वो घोंसला ईगल का ही क्यों ना हो। यहाँ घुसकर ये ईगल के अंडों से लेकर बड़े ईगल तक को मार डालते हैं।